हेलो दोस्तों, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर आप एक इंस्टाग्राम यूजर हो तो आपको एक आवाज़ ना आने की प्रॉब्लम का सामना जरूर करना पड़ता है, जैसे कि रील्स में आवाज़ ना आना। जैसे कि मेरी एक ही वीडियो है, इसमें मैंने एक साउंड लगाया था, वो अपने आप गायब हो चुका है। तो दोस्तों, इसे सोल्व कैसे करना है, ये एक बहुत बड़ा ऑप्शन है। तो दोस्तों, इंस्टाग्राम का एक बग है। तो दोस्तों, आपको सबसे कैसे इस सोल्व करना है, सबसे पहले आपको अपनी प्रोफाइल पर जाना है। प्रोफाइल पर जाने के बाद जो कोने में 3 बिंदी है, आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने पर जो सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन, उस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। इसे स्क्रॉल करके नीचे लिखा आएगा हेल्प। दोस्तों, तो वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो में पूरे बने रहना है। मुझे दोष मत देना कि वीडियो ने आपके काम नहीं किया। तो आपको अपनी जो हेल्प है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने पर आपका सामने आएगा रिपोर्ट ए प्रॉब्लम। जैसे ही आप अपनी रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आएगा रिपोर्ट ए प्रॉब्लम का ऑप्शन, आप इसे भी क्लिक करते हो। जैसे आप क्लिक करते हो तो आप सबके सामने एक ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा, इंक्लूड एंड कंटिन्यू। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो सामने यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसा खुल के आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, आपको यहाँ से कुछ लिखना होता है, जो हमें इंस्टाग्राम पे कुछ भेजना होता है अपनी प्रॉब्लम सोल्व करने के लिए। तो दोस्तों, मैं यहाँ से अपना जो मैंने लिख के रखा है मैं उसे यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। जैसे मैं पेस्ट करता हूँ तो देखो तो दोस्तों, ये अगर रिस्पेक्ट इंस्टाग्राम टीम, आई कैंट हेयर एनी रील्स इन माई इंस्टाग्राम अकाउंट, प्लीज़ फिक्स दिस प्रॉब्लम। तो आप देखो, ये मैंने लिख दिया है। तो यहाँ पे आपको लगाना क्या है, आपको इस पे अपनी प्रोफाइल इंस्टाग्राम आईडी, जो भी आपकी जो लिंक होता है ना, उसे यहाँ डालना है। और आपका जो यूज़र नेम है वो यहाँ पे लगा देना है। और एक काम आपको और करना है, जो यहाँ पे जो कोने में है ना, यहाँ पे इसे एक्सिट कर कट्टम करके अपलोड पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो आपने स्क्रीनशॉट लिया हुआ है अपनी आईडी का, उसे आपको यहाँ से लगा देना है। जैसे मैं यही फ़ोटो का ऑप्शन लगा देता हूँ। तो जैसे मैं यहाँ लगाता हूँ तो जैसे मैं यहाँ पे सेंड करता हूँ, मैं जैसे यहाँ पे सेंड करता हूँ तो यहाँ पे इंस्टाग्राम टीम को मेरी तरफ से मैसेज पहुँच चुका है। पहला ऑप्शन तो ये है। दूसरा ऑप्शन आपको मैं बता देता हूँ कैसा। आपको अपना प्ले स्टोर खोल लेना है। प्ले स्टोर खोलने के बाद आपको यहाँ पे लिखना होता है इंस्टाग्राम। तो दोस्तों, जैसे मैंने इंस्टाग्राम यहाँ पे सर्च किया है, मैं देखता हूँ क्या मेरा अपडेट तो नहीं आ रहा, जिसकी वजह से और आ रहा। देखो, इंस्टाग्राम मेरा अपडेट आ चुका है। दोस्तों, ये भी मुझे सोल्व कर लेना है, क्योंकि जो इंस्टाग्राम पे एक बग होता है वो कहीं ना कहीं आपको डिस्टर्ब करता रहता है, वो इसे सोल्व कर लेते हैं। आप इसे भी अपडेट कर लेना है। तो दोस्तों, मैंने इसे अपडेट कर लिया है। अगर वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि ऐसी हेल्पफुल स्टोरी मैं आपके लिए